नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ज्ञान सागर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। दोस्तों, खांसी एक मुख्य समस्या बनती जा रही है। मौसम के परिवर्तन होने के साथ साथ व्यक्ति को खांसी जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, जिससे पहले कि हम जानें खांसी के आयुर्वेदिक और घरेलू उपायों के बारे में, हम आपको विस्तार से बताते हैं खांसी होने के मुख्य कारण क्या हैं। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। पहला मुख्य कारण है मौसम का बदलाव। जैसे मौसम बदलता है, साथ में खांसी की समस्या भी एक आम समस्या बनती जाती है। दोस्तों, उसके अलावा फेफड़ों का कैंसर भी खांसी होने का एक मुख्य कारण हो सकता है। इसके अलावा एलर्जी होने से भी खांसी होती है। धूल मिट्टी या प्रदूषण के कारण भी खांसी होती है। यदि किसी को पहले से दमा का रोग है तो उसे भी खांसी चलती है। श्वसन तंत्र के संक्रमण के कारण भी खांसी होती है, जैसे सर्दी लगना या निमोनिया होने के कारण भी खांसी शुरू हो जाती है। ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी के कारण भी खांसी की शिकायत रहती है। या कोई व्यक्ति अधिक से ज़्यादा धूम्रपान करता है, स्मोकिंग करता है, उसे भी खांसी की समस्या रहती है। इसके अलावा टॉन्सिल का संक्रमण होना भी खांसी का मुख्य कारण होता है। ठंडी चीज़ों का सेवन, जैसे आइसक्रीम या कोल्ड ड्रिंक का सेवन करने से भी खांसी होती है। तो दोस्तों, अभी हमने आपको बताया कि खांसी के मुख्य कारण क्या हैं। अब हम आपको बताएंगे कि खांसी अगर होती है तो उसके मुख्य लक्षण हमें क्या दिखाई देते हैं। दोस्तों, गले में खराश होना खांसी का एक लक्षण हो सकता है। इसके अलावा गले में दर्द होना, सीने में जलन होना, खाने की इच्छा न होना, ठंड लगना, सांस लेने में परेशानी होना, ये एक खांसी के लक्षण होते हैं। इसके अलावा यदि आपका नाक बंद है, उल्टी आने का जैसा मन कर रहा है, नींद नहीं आ रही है, कभी कभी बुखार आ रहा है, सिर में दर्द है, थकान है या फिर सीने में जलन है। तो दोस्तों, ये कुछ मुख्य कारण हैं, ये मुख्य लक्षण हैं खांसी होने के। इसके अलावा दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के प्रकार कौन कौन से हैं। तो दोस्तों, खांसी का पहला प्रकार है तीव्र खांसी। यह खांसी अचानक शुरू होती है और 2 से 3 हफ्तों तक चलती रहती है। इसके अलावा होती है दोस्तों सूखी खांसी यानी ड्राई कफ। इस खांसी में गले में खराश होने लगती है, बार बार लगेगा कि गले में कुछ फंस गया है। इसमें खांसने पे बलगम नहीं निकलता है। यह खांसी बदलते मौसम या धूल मिट्टी या प्रदूषण के कारण होती है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस वीडियो पर बीमारियों और उनके आसान घरेलू उपायों के संबंध में नए नए वीडियो लाते रहते हैं। यदि आप किसी अन्य बीमारी से परेशान हैं तो ऊपर बने आई बटन पर क्लिक करके और अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं खांसी के अगले प्रकार के बारे में। दोस्तों, इसके अलावा खांसी है एक पुरानी खांसी, जिसे हम बोलते हैं क्रॉनिक कफ। यह खांसी कई दिनों तक रहती है और कई बार 1 से 2 महीनों तक भी चलती है। ऐसे में बिना देर करे आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उससे सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा है कुक्कर खांसी। यह खांसी के होने का मुख्य कारण है संक्रमण यानी इन्फेक्शन होने के कारण ऐसा होता है, जो नाक और गले को प्रभावित करती है। यह खांसी ज़्यादातर बच्चों को होती है क्योंकि बच्चों में इम्यूनिटी पावर कम होता है। दोस्तों, इसके अलावा होती है बलगम वाली खांसी। इसमें खांसते समय बलगम निकलता है। इस तरह की खांसी में सीने में बलगम जमा हो जाता है, जिस कारण मरीज को सांस लेने में बहुत परेशानी होती है। दोस्तों, इसके अलावा है रात में होने वाली खांसी। यह खांसी ज़्यादातर रात के समय होती है। यह कभी कभी इतनी तेज़ हो जाती है कि मरीज को नींद भी नहीं आती है। तो दोस्तों, आज हमने आपको बताया खांसी के मुख्य कारण क्या हैं, खांसी के लक्षण क्या होते हैं और खांसी कितने प्रकार की होती है। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों।